अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू बिन सगीर कैटल फार्म। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो भाई आज है मंगल का दिन और काफ़ी दिनों बाद व्लॉग बन रहा है, जिसकी वजह ये थी कि मंडी लास्ट व्लॉग जो था वो लोडिंग अनलोडिंग जो मंडी में जानवर गए थे जब का था, उसके बाद से टाइम ही नहीं मिला है और व्लॉग बनाने का कि भाई अपडेट देनी थी, क्या है कुछ नहीं है। बहुत कोशिश करी लेकिन अपडेट देने का टाइम नहीं मिला। तो ईद के बाद भी जो है आया मैं, लेकिन जो है ना बहुत शॉर्ट टाइम के लिए आता था। तो तफसीली बात करनी थी, तफसील बतानी थी कि भाई जानवर सारे बिके, कौन से जानवर रुके, तो ये सब मैंने आपको बताना है। तो आज मौका मिला है तो मेरा आज बताया जाए, डिटेल पूरी बताई जाए कि भाई कौन कौन से जानवर बिक गए। तो भाई माशाल्लाह से सारे जानवर सोल्ड आउट हो गए थे, सिर्फ एक जानवर के जो मैं पंजाब से बछड़ी लेकर आया था, तो वो अनफॉर्चुनेटली जो है ना वो प्रेग्नेंट थी, जिसकी वजह से जो है ना उसको रोक लिया गया। हालांकि यहाँ पे हमें थोड़ा बहुत शक था लेकिन कंफर्म नहीं था। तो मैंने लगा यार मंडी में भी थोड़ा बहुत शक होने लगा कि भाई ये तो थोड़ा सा अपना वेट गेन कर रही है, पेट को फुला रही है, थन नीचे कर रही थी। तो हमने फिर डॉक्टर को चेक कराया तो उसने बताया कि भाई ये प्रेग्नेंट है। फिर हम उसको फिर फार्म पे ले आए। बाकी माशाल्लाह से सारे जानवर तकरीबन हमने चांद रात की जो सुबह थी सारे जानवर निपटा दिए थे। और माशाल्लाह से जो हमारा सबसे बड़ा बछड़ा था रैम्बो, वो हमने अपनी घर की कुर्बानी के लिए रखा था। तो उसको तो तकरीबन 10 दिन पहले हम घर ले गए थे। रैम्बो को हमने पहली ईद को ज़िबा किया था। कुर्बानी जो थी वो पहली ईद की थी। और बकरे भी जो है ना माशाल्लाह से तीनों उसी दिन घर चले गए थे कि मंडी से हमने रैम्बो को लिया। वो असल में हुआ ये था कि हमारी नीयत नहीं थी, कि हमने सोचा था कि यार चलो मंडी से ही जानवर ढूंढ लेंगे। लेकिन फिर वो अब्बू आए मंडी है तो अब्बू ने बोला यार ये इतना इतना अच्छा है तो बाहर से लेने की क्या ज़रूरत है, इसको ही ले जाओ। तो फिर वो हफ्ते की रात को आए थे, फिर हमने वो डिसीजन लिया कि यार चलो अब इसको इतवार वाले दिन घर ले जाएंगे। तो यही हुआ कि भाई हमारी ये फिर प्रेग्नेंट जो गाय थी इसको भी फार्म पे ले आना था। तो वही किया कि एक शेज़ोर किया, दोनों को सवार किया और फिर यहाँ फार्म पे ले आए। प्रेग्नेंट गाय को उतार दिया। फिर उसके बाद तीन बकरे थे, जो एक बहन का ही बकरा था, बहन भी तकरीबन करीब ही रहती है हमारे, तो उसका भी बकरा था। तीनों बकरे हमने गाड़ी में चढ़ाए और हमने घर ले गए। और फिर सारे जानवर जो ना पहले दिन कुर्बान कर दिए। और अभी फार्म पे इस वक्त जो है स्टाफ चेंज कर दिया गया है और मुन्ना और मुइन चले गए हैं, और परमानेंटली चले गए हैं, छुट्टियों में नहीं गए, परमानेंटली चले गए। कुछ मामलात हो गए थे जिसकी वजह से वो चले गए। अब नया बंदा हमने हायर किया है, अभी उसका तकरीबन चौथा पाँचवा दिन है। तो अभी फार्म पे सन्नाटा भी है। मेरा हकीकत बात बताऊं तो मेरा ख़ुद भी फार्म पे आने का दिल नहीं करता, क्योंकि सन्नाटा इतना है, जानवर है नहीं। तो मैं तो ख़ुद कोशिश कर रहा हूँ कि भाई जल्द से जल्द जानवर लेकर आएँ और फिर उसको दोबारा रौनक बहाल की जाए। खैर अभी तो उसमें टाइम है, तकरीबन 2 ढाई 3 महीने लगेंगे। इंशाल्लाह सर्दियों से पहले पहले अपनी कलेक्शन पूरी कर लेंगे। तो अभी जो जानवर है मैं आपको अभी का जो है फोर सेल के जो जानवर हैं पलाई के हवाले से भी हैं। तो पलाई के हवाले से अगर आपने ख़रीद के यहाँ पे छोड़ने या इनको ख़रीद के कहीं और ले आने तो वो सब अवेलेबल हैं। अभी तकरीबन माशाल्लाह से 5 जानवर खड़े हैं और एक हमारी जो गाय मैंने बताई है आपको वो मौजूद है। तो मैं आपको सबसे पहले उनकी प्रोग्रेस दिखाता हूँ और फिर डिटेल में बात भी करते हैं। जिस गाय की मैं बात कर रहा हूँ वो देखें ये वाली गाय है। और ये देखें, अल्लाह करे कुछ सरप्राइज़ निकले, कोई अच्छी नस्ल का बच्चा निकले तो बहुत अच्छी बात है कि खैर। ये देखें माशाल्लाह से चिंकी, ये मिंगी, ये भी दोनों अब 2025 पे आएंगी, ये वाली भी और ये वाली भी। और ये हमारी बुलबुल माशाल्लाह। ये वंडा टाइम चल रहा है, वंडा हो दिया हुआ। ये बहादुर की जगह चेंज कर दी है भाई गर्मी की वजह से। हालांकि वो कोने में सबसे कोने में बनता था, लेकिन फिर मैंने खुद ही बोला कि भाई इसको यहाँ फ्रंट पे लेकर आओ, ताकि कि थोड़ी सी जो इसकी गर्माहट है ना, तो हर चीज़ पे गर्म रहता है, तो ये थोड़ा सा इसका कम हो जाए, क्योंकि वहाँ गर्मी भी बहुत थी। माशाल्लाह से प्रोग्रेस तो बहुत अच्छी जा रही है माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें, सलामी उठाइए सब, ये देखें। अच्छा, इसका मैंने नाम चेंज कर दिया। इसका तिरंगा नाम था, बहुत अजीब सा नाम था, वो बस रख दिया था जो उसकी उसकी वो क्वालिटी के हिसाब से जब ये था। लेकिन अब तो माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छी प्रोग्रेस है, तो वो नाम इस पर जज ही नहीं रहा। तो इसका नाम हमने रखा है माशाल्लाह से लाल बादशाह।
और अभी ये देखें, ये अपना कलर चेंज कर रहा है, बीच से रेड हो रहा है, पीछे से ब्लैक हो रहा है। तो अभी इसमें हमने बहुत सारा इसको पालना भी है, और मतलब कलर बहुत चेंज करेगा ये। बाकी ये बछड़ा जो है फॉर सेल के लिए भी अवेलेबल है, और पलाई के हवाले से यहाँ ख़रीद के छोड़ भी सकते हैं। और सबसे बड़ी बात ये है कि किसी के पास जैसे अभी बजट नहीं है, किसी को चीज़ अच्छी लग रही है और उसको होल्ड करवाना चाह रहा है, तो ये फैसिलिटी भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं कि भाई आप जो है ना टोकन करा दें। और ये सिर्फ़ उनके लिए है जो सिर्फ़ यहाँ पलाई देंगे, कि मतलब ऐसा है कि आपने जानवर ख़रीद लिया, थोड़ा सा टोकन दे दिया, फिर आप कहते हैं कि भाई 1 महीने के बाद जो है ना जानवर की पेमेंट भी ले लेंगे थोड़ी थोड़ी, और पलाई के साथ ही जो है ना एक पलाई की अमाउंट डिसाइड कर ली गई कि भाई इतनी पलाई है और इतना मैं आपको जानवर के पैसों की किस्त दूंगा। तो ये कि वो हम भी फैसिलिटीज़ भी दे रहे हैं कि भाई आप ये होल्ड करवा लें जानवर, और उसको अपने जानवर पाल भी सकते हैं। बाकी मज़ीद इंशाल्लाह जानवर, मैंने जैसे बताया आपको, सर्दियों से पहले पहले जानवर आ जाएंगे इंशाल्लाह। बाकी ये इस जानवर के लिए नहीं, बाकी जितने भी जानवर हैं सारे जानवरों के लिए, चिंकी मिंकी, अभी तो 5 जानवर खड़े हुए हैं, इनके लिए भी ये फैसिलिटीज़ दे रहे हैं कि भाई ये ऑफ़र है हमारी तरफ से, और आने वाले मज़ीद जानवरों के लिए भी सब में ऑफ़र दे रहे हैं इंशाल्लाह। और बाकी कि मंडी में हम लोगों ने जो है ना काफ़ी चीज़ें जमा करी हैं, जैसे ये बोरा हो गया, और ये सारी खुरलियाँ जमा करी हैं। खुरलियाँ तो खैर हमने 3 तो अपनी बनवाई थी, बाकी ये 2 खुरलियाँ जो है ना मैंने ख़रीदी थी वहाँ से, कि पंजाब से जो माल आता है तो वो लोग बहुत अच्छे रेटों में बेच के आते हैं, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है उनको फिर ट्रक करवाने पड़ते हैं और ख़र्चा ज़्यादा आता है, तो वो फिर यहीं छोड़ के जा रहे होते हैं, लेकिन छोड़ते नहीं हैं वो, फिर वो बेच रहे होते हैं। तो हमने बहुत मुनासिब पैसों में ख़रीदी है। तो ये वाली जो ऊपर वाली मैंने 3 खुरलियाँ बनवाई हैं, ये बहुत महंगी बनवाई थी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कराची में बनी है, जब हमें नीड थी तो हमने अपने हिसाब से बनवाई। और फिर ये जैसे तूड़ी के बोरे हैं, ये सारे तूड़ी के बोरे मैंने ख़रीदे हैं, और ये माशाल्लाह से तकरीबन अगर हमारे जानवर फुल भी होंगे, तकरीबन हमारा 4 महीने का जो है ना ये स्टॉक हमने कवर कर लिया। वो सामने वाली साइड पे भी तूड़ी रखी हुई है, वो भी काफ़ी दिनों से रखी हुई है, और मज़ीद चल भी रही है, जैसे कि सब ये ख़रीदी गई है। बांस वगैरह तो खैर मंडी से ही ख़रीदे थे, इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर में हमारा ये बहुत सारी चीज़ें काम आएंगी। जैसे कि हमें पहला साल था हमारा, तो हमने ड्रम भी ख़रीदे थे। इस साल जो है अब ड्रम ख़रीदने की ज़रूरत नहीं होगी, 3 ड्रम हमने ख़रीदे, अब ड्रम ख़रीदने की ज़रूरत नहीं होगी, अभी एज़ इट इज़ ऐसे ही जाएंगे मंडी में। उसके अलावा मुर्गियों के हवाले से अपडेट देना है। मुर्गी जो हमारी 2 मुर्गियाँ थीं, एक ब्लैक वाली और एक ब्राउन वाली। तो भाई मंडी के दिनों में वो जो ब्राउन वाली जो मुर्गी थी उसने 2 बच्चे दिए थे, और एक बच्चा तो खैर वो शुरू में ही जो है ना मतलब तकरीबन 2 ढाई महीने का था, तो वो पानी की खोर में आके पानी पीने के लिए शायद गया, और उसमें वो गिर गया, तो वो वहीं हलाक हो गया था। फिर दूसरा जो है ना, एक मुर्गी और एक बच्चा बचा था, तो वो पता नहीं वल्लाह आलम मंडी के दिनों क्या हुआ क्या नहीं हुआ, कि वो अचानक से पहले बच्चा गायब हुआ, फिर उसके बाद थोड़ी दिनों में मुर्गी भी गायब हो गई। अभी फ़िलहाल जो है मेरे पास ये एक मुर्गा है, जैसे मैंने आपको बताया था कि भाई ये लड़ता बहुत है, और ये मैं आपको पहले कहानी भी बताई थी कि 2 मुर्गे थे, एक उस पिंजरे में मुर्गा था और एक ये वाला मुर्गा था। तो इस पिंजरे का जो मुर्गा था ना वो भी मर चुका है, तकरीबन इतवार वाले दिन वो मरा है। वो उसकी स्टोरी ये है कि भाई ये वाला जो अभी मेरे पास सही सलामत माशाल्लाह से मुर्गा जो खड़ा हुआ है, ये मुर्गा जो है ना किसी जगह से अंदर चला गया, और उस दोनों की लड़ाई हुई, और इतनी बुरी लड़ाई हुई कि वो मुर्गा हलाक हो गया। इससे पहले भी जो है ना इसी मुर्गे ने, ये जो सामने खड़ा हुआ है, ये मैं आपको दिखाऊं जूम करके, ये वाला जो मुर्गा है, इसी ने अभी तकरीबन मंडी के दिनों में मुन्ना के हवाले फार्म था, पूरा 6 जानवर थे, 5 जानवर थे और बकरे थे। तो वल्लाह आलम क्या हुआ कि वो दोनों मुर्गे आप बंधे हुए थे। पहले हम खोल के नहीं रखते थे, क्योंकि उस वक्त हमारे पास 3 मुर्गे थे, एक यहाँ कहीं बंधा हुआ होता था, ये वाला मुर्गा वहाँ बंधा हुआ होता था रस्सियों से ना। तो होता ये था कि भाई वो मुर्गा अलग बंधा हुआ था पिंजरे में था, ये दोनों का इसकी रस्सी खुल गई, और इसकी रस्सी खुली, और इतनी ज़बरदस्त लड़ाई हुई कि वो भी मुर्गा मर गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये मुर्गा जो है ना कातिल है, और इसने 2 कत्ल किए हुए। खैर अभी इसका तो अलग ही हिसाब होगा ऊपर जाके, तो हम इसका हिसाब नहीं लेंगे, वो तो जानवर है भाई, अब तो जानवर को क्या समझे। तो हमारी तरफ से कोताही थी कि हमने इनका ख्याल नहीं रखा, लेकिन हम जितना हो सका हमने किया।
और ये वाली जो मैंने ब्लैक वाली मुर्गी बताई थी, देखें ब्लैक वाली मुर्गी के साथ तकरीबन 4 बच्चे निकले थे और 4 बच्चों में सिर्फ ये एक बच्चा बचा है। एक बच्चा तो वो मुन्ने ने मुझे दिखाया कि भाई ये भाई मर रहा है, तो मैं बोला भाई मर रहा है तो मरने दो, क्या कर सकते हैं। तो बाकी 3 बच्चों का क्या हुआ क्या नहीं हुआ ना उसने बताया, क्योंकि मैं मंडी के दिनों में मसरूफ़ था। मंडी में इतनी मसरूफियात थी कि मैं तकरीबन 20-20 दिन फार्म पे नहीं आ रहा था। तो बस यही हुआ कि बस वो लापरवाही की उसने, और मेरी तरफ से भी ज़ाहिर सी बात है, मैं मसरूफ़ियात में मसरूफ़ था, तो बस कोताहियाँ हो गई। कबूतर तकरीबन उड़ चुके हैं, 4 कबूतर रह गए बस। अब वो यही फ़ैसला हुआ कि भाई वो तो खैर तवाब के कबूतर थे, तो यही फ़ैसला किया गया, तवाब कह रहा है कि यार मैं इसको किसी को दे दूँगा, जिनके पास कबूतर होंगे ना उनको दे देगा। बाकी यही अब तक की अपडेट है फ़ार्म की। इंशाल्लाह जब नए जानवर आएंगे, या मैं अभी कुछ दिनों में सोच रहा हूँ कि कुछ सौदे वौदे चल भी रहे हैं, ऐसा नहीं है कि कुछ वीडियोस भी आती हैं, कहीं देखने भी जाता हूँ मैं माल, जो कोई अच्छा सौदा हुआ, कोई अगर उठाया हमने बछड़ा या बछड़ी, तो आपको ज़रूर दिखाऊंगा, ब्लॉग में दोबारा बनाऊंगा मैं इंशाल्लाह। तो भाई मुझे इजाज़त, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए खुदा हाफिज़।